Hello students, in this video tutorial I am going to explain you one of the testing method which is most important testing method from the examinations point of view also, that is black box testing. So what is black box testing? In black box testing, the structure of the program is not considered. So as its name implies, in the black box testing, whenever we are applying that testing method, in this method we are actually trying to verify only the functionalities or we can say the specifications or the requirements corresponding to the program, or we can say in general we are trying to verify the overall behavior of the component or the program or the module with the help of this testing method. So test cases are decided solely how we can decide the test cases. So test cases are decided solely on the basis of the requirements or specifications of the program or module. That means we are only considering the requirements or the specifications of the module. We are not considering any of the detail corresponding to the structure of the program, that means the code structure of the program, okay, and the internal of the module or the program, and are not considered for the selection of test cases. Okay, so the test cases are only considering the requirements and specification. They belongs to the requirement and specification, or trying to verify the corresponding behavior of the system or the module or the program. Okay, so in black box testing, the tester only knows the inputs that can be given to the system and what output the system should give. So in the test, in this testing methodology, the tester only knows the corresponding input values that we need to provide to the program or the module, and what are the corresponding expected outcomes or the output values which is relevant to that program or the module. So that means in this testing methodology, tester no need to understand what are the basic internal structure of the system or the code. Okay, the tester only try to verify the overall functionalities or the corresponding behavior of the system or the program. Okay, so in other words, the basis for deciding test cases in functional testing is the requirements or specification of the system or module. That's why this kind of testing called black box testing is also known as the functional or behavioral testing, because we are only try to verify, or we are only try to check whether the particular functionality was implemented in a proper manner or not, or it behaves in that expected manner or not, that we have already specified according to the requirement or specification. Okay, so the most obvious functional testing procedure is exhaustive testing, to verify the functional testing, or to apply the very functional testing or the behavioral testing or the black box testing, we can say that one of the procedure that we can follow here is the exhaustive testing. Now you just remember that what is exhaustive testing. In the previous video tutorial, I have explained you what is the meaning of exhaustive testing. In the exhaustive testing, the definition says exhaustive means we are trying all the possible input values. We are trying all the possible input values, and we are designing the test cases that will verify all the possible input values corresponding to the program or the module. So, but we know that if we have a lot range, or we can say we have a very wide range of input values, in that case we can this is impractical to implement the black box testing, or we can say the functional testing with the exhaustive testing scheme. That means we cannot apply all the possible input values corresponding to the program or the module. Okay, so in that case, one criteria for generating test cases is to generate them randomly. So one of the solution to this problem is we can apply the input values as randomly. Okay, so we can select random values corresponding to this to this domain of the input values, and we can apply these
random values over the test cases. Okay, but there is a question again arise, how we can select the random values, how we can select the values that comes in this range. So for this we need to follow some of the strategies which is given. Okay, so this strategy has little chance of resulting in a set of test cases that is close to optimal. So with this strategy we can say we need to select those input values through which we can optimize our testing procedure, or we can say optimize this testing method. Now what is the meaning of optimal testing method? That means through this we can verify most of the possible testing errors with the help of minimum number of test cases. Okay, this is what we call the optimal test case design that we have already discussed in the previous video lecture also. Okay, so here our strategy is also based on this concept to optimize the designing of test cases. Okay, so there are no formal rules, but this is the problem, there are no formal rules for designing test cases for functional testing. So till now we don't have the set of functional rules that we can apply over the designing of test cases corresponding to the functional testing or the behavioral testing. So what we should do in that at this scenario. Okay, so in fact there are no precise criteria also for selecting the test cases. So in that case we can apply one of these techniques corresponding to the black box testing to design the test cases. So there are number of techniques that can be used to select test cases that have been found to be very successful in the detecting errors. So these are some of the techniques that comes in black box testing to design the test cases. Okay, so we can say one of the technique is equivalence class partitioning. The another technique is boundary value analysis, then followed by cause effect graphing. After this we have the pairwise testing. We can also use the special cases methodology, or we can go for state based testing. Okay, so among these testing techniques or these test case design techniques, we are discussing about the most generally used techniques. So we can say that above these three techniques are the most generally usable techniques that comes in the black box testing scheme. Okay, so we are talking about only these three schemes in this video tutorial. Now what is equivalence class partitioning? Now we can say in the equivalence class partitioning, because we cannot do exhaustive testing as we have discussed in the previous slides, this is not a practical we can say this is impractical to implement the exhaustive testing, because we cannot apply all of the possible input values over the test cases. So we cannot make these number of test cases corresponding to each of the input values. We have to find the another approach, or we have to find some other alternative method through which we can apply or we can verify the module or the program. Okay, so instead of using the exhaustive testing method, the next natural approach is to divide the input domain into a set of equivalence classes. So this is one of the solution we can say for this problem. For the exhaustive testing, we can say we can apply this message, we can apply this approach through which we are dividing the whole input domain into the set of equivalence classes. That means we are dividing the whole input domain into sub classes or the subsets. Now there is a question, how we can divide the whole input domain into the sub classes. So what is the criteria we can use at the time of categorizing these input values, or we can say what is the condition on the basis of that we can say we can categorize these input values in these subsections. So for this, it is often seen that many type of input works similarly. So instead of giving all of them separately, we can group them together and test only one input of each group. And after division, we are talking about in the next slide,
we are taking an example through which we are discussing about the conditions or the criteria through which we are dividing the input domain. But here, if we are able to divide the whole input domain into the subdomains or the subsets, we can say that what is the advantage that we can apply over here. So we can say many type of input works similarly, so instead of giving all of them separately, we can group them together. So in this method, all of those inputs whose behavior is same, or we can say all of those inputs whose corresponding output, the behavior of output value is similar, so in that case we can group them, we can group all of these inputs in a single set. Okay, so this is the criteria on the basis of that we can say we can divide the input domain into the subsets. So test only one input of each group, and then जो भी हमने ग्रुप्स बनाए हैं उन ग्रुप्स को जैसे कि हम इक्विवेलेंस क्लास पार्टीशनिंग की बात कर रहे हैं. सो इक्विवेलेंस क्लास पार्टीशनिंग का मतलब कि अगर हमारे पास ऐसी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है जिसके थ्रू हम एग्जॉस्टिव टेस्टिंग को अप्लाई कर सकें, क्योंकि अगर हमारे पास बहुत सारे इनपुट वैल्यूज़ हैं और उन सारी इनपुट वैल्यूज़ को ये पॉसिबल नहीं है, ये प्रैक्टिकल है कि हम उन सारी इनपुट वैल्यूज़ को हम अप्लाई कर पाएँ, सो इन दैट केस वी कैन go for the exhaustive class partitioning. Okay, so in the equivalence class partitioning, we can say we can divide the whole input domain. हम उस पूरे input domain को divide कर देंगे sub classes के अंदर. Okay, in the groups. और जब हम division करेंगे तो हम division करते वक्त इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि वो सारे input जिनके corresponding जो output generate हो रहा है उसका behavior similar है या same है, तो हम उनको एक ही group में रखेंगे. Now, so that if the program works correctly for a value, then it will work correctly for all the other values in that case. So this is the base, we can say, जिसके कारण हम ये बोल सकते हैं कि हमने इनपुट्स को सब क्लासेस में डिवाइड किया है, जो ये कहता है कि अगर उस क्लास के किसी एक इनपुट के करस्पॉन्डिंग अगर हमें आउटपुट मिल रहा है और एक्सपेक्टेड आउटपुट मिल रहा है, तो जो उस क्लास के बाकी बचे हुए जितने भी इनपुट्स हैं उन सब से भी हमें वही आउटपुट, वही करस्पॉन्डिंग एक्सपेक्टेड आउटपुट वैल्यू मिलेगी, ये मानकर हम डिवीजन करते हैं इनपुट वैल्यूज़ का. ओके, सो इफ़ वी कैन इंडीड आइडेंटिफाई such classes, then testing the program with one value from each equivalence class is equivalent to doing an exhaustive test of the program. So we can say that through this we can implementing actually the exhaustive test over the program. Okay, how we can say that? Because जब हमने सारे input, just for example, I'm taking an example here, हम मान लीजिए मेरे पास 1000 input values हैं, उन 1000 input values को तो मैं apply नहीं कर सकता हूँ हर एक test के corresponding, so मैंने उन 1000 input values को छोटे छोटे sub domains में, जैसे मैंने 100-100 का group बना लिया. अब ये जो 100-100 का group बनाया, इसके लिए मैंने criteria रखा था कि कौन सी 100 values हैं जो first group में आएंगी, कौन सी 100 values हैं जो second group में, and so on. इस तरह से मैंने 1000 values को 100-100 के group में divide किया. ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप इवनली ही डिस्ट्रीब्यूट करें, ये डिपेंड करता है कि कौन सी इनपुट वैल्यूज़ हैं जो कि सिमिलर काइंड ऑफ बिहेवियर के लिए या सिमिलर काइंड ऑफ एक्सपेक्टेड वैल्यू के लिए रेस्पॉन्सिबल हैं, उनको हम एक ग्रुप में रखते हैं. ओके, सो जस्ट फॉर दिस एग्जांपल आई एम डिवाइडिंग इट इनटू 100, इन ईच ग्रुप आई एम टेकिंग 100 इनपुट वैल्यूज़. नाउ हाउ मेनी ऑफ द ग्रुप्स जनरेटेड आफ्टर द डिवीजन? सो 1000 वैल्यूज़ को अगर मैं 100-100 में डिवाइड करूँगा तो मेरे पास 10 ग्रुप्स बनेंगे. नाउ अब अगर मेरे पास ये 10 ग्रुप्स हैं और ये मैं मान के चल रहा हूँ कि जो भी इनपुट वैल्यू मैं सेलेक्ट करूँगा इस पर्टिकुलर सब डोमेन में से या इस ग्रुप में से, तो बाकी बची हुई 99 वैल्यूज़ का बिहेवियर भी वही होगा जो कि इस एक वैल्यू का है. सो इंस्टेड ऑफ यूजिंग ऑल ऑफ दीज 100 वैल्यूज़, आई एम गोइंग टू यूज़ ओनली वन सिंगल वैल्यू करस्पॉन्डिंग टू दैट पर्टिकुलर ग्रुप. सो इससे मैंने 1000 वैल्यूज को रिड्यूस करके मैं 10 पर ले आया हूँ. ओके, सो थ्रू दिस आई एम एक्चुअली अप्लाइंग ऑल ऑफ दी 1000, आई एम चेकिंग द बिहेवियर ऑफ ऑल ऑफ दीज 1000 वैल्यूज. दिस इज इक्विवेलेंट टू द एग्जॉस्टिव टेस्टिंग. सो वी कैन से दैट इन दिस मैनर वी आर एक्चुअली हम डिपिक्ट कर रहे हैं किसको,
हम एग्जॉस्टिव टेस्टिंग को ही यहाँ पर एक एक दूसरे वे में इम्प्लीमेंट कर रहे हैं. ओके सो इक्विवेलेंट टू द डूइंग एन एग्जॉस्टिव टेस्ट ऑफ द प्रोग्राम. देन द नेक्स्ट इज हाउ वी कैन अप्लाई द इक्विवेलेंस क्लास पार्टीशनिंग. अब जो क्वेश्चन होता है वो ये अराइज होता है कि इक्विवेलेंस क्लास पार्टीशनिंग में हमें कौन कौन से स्टेप्स हैं जो इस टेक्निक को अप्लाई करते वक्त यूज़ करना है. सो द टेक्निक इन्वॉल्व्स टू बेसिक स्टेप्स. पहला स्टेप है आइडेंटिफिकेशन ऑफ इक्विवेलेंस क्लास. पार्टीशन एनी इनपुट डोमेन इंटू मिनिमम टू सेट्स. सो इस अप्रोच को यूज़ करते वक्त हमें सबसे पहला काम जो करना है वो है कि हमें सबसे पहले इक्विवेलेंस क्लासेस को आइडेंटिफाई करना है और उसके बाद हमें टेस्ट को जनरेट करना है. अब सवाल ये उठता है कि इक्विवेलेंस क्लास को कैसे आइडेंटिफाई किया जाए. सो वी कैन सी हियर वी आर डिवाइडिंग द इनपुट डोमेन इन द फर्स्ट लेवल into two categories. First is called the valid input values and the another one is the invalid input values. सबसे पहले हम valid और invalid input values में उसको divide करेंगे पूरे input domain को. Then क्योंकि हम invalid को भी test करते हैं, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि हम सिर्फ जो वैलिड इनपुट्स हैं हम सिर्फ उसके करस्पॉन्डिंग टेस्टिंग अप्लाई नहीं करते. हमारे टेस्ट केसेस में हम उन टेस्ट केसेस को भी रखते हैं जिसमें कि जो इनवैलिड इनपुट वैल्यूज़ हैं उनसे भी हम सिस्टम को वेरीफाई करें या प्रोग्राम को या कंपोनेंट को हम वेरीफाई करें. सो फॉर एग्जांपल जस्ट वी हैव अ रेंज ऑफ वैल्यूज ऑफ इंटीजर वैल्यूज फ्रॉम 0 to 100. मान लीजिए मेरे पास कुछ वैल्यूज़ हैं जो कि 0 से 100 के बीच में हैं. सो वॉट आर द वैलिड इनपुट वैल्यूज. आई एम सेइंग वन ऑफ द एग्जाम्पल इज 49 और वी कैन से 54, 36. ये जो वैल्यूज़ हैं वो वैलिड इनपुट वैल्यूज़ कहलाएंगी, किसके बीच में, 0 से 100 के बीच में. देन जो इस रेंज से बाहर की वैल्यूज़ हैं वो कहलाएंगी इनवैलिड इनपुट वैल्यूज. सो सबसे पहले हम ये डिसाइड करते हैं कि हमारे पास जो इनपुट वैल्यूज़ हैं उनमें से वैलिड इनपुट वैल्यूज़ कौन सी होंगी और इनवैलिड इनपुट वैल्यूज़ कौन सी होंगी. और फिर देन वी आर डिवाइडिंग इट अगेन इनटू द सब डोमेन्स एज पर द टेस्ट केसेस टू बी डिजाइन. देन द अनदर वन इज द जनरेटिंग टेस्ट केसेस. सो टेस्ट केसेस में हम यही करते हैं. टेस्ट केसेस के अंदर हम क्या क्या आइडेंटिफाई करते हैं. टेस्ट केसेस के अंदर हम यही चीज़ आइडेंटिफाई करते हैं कि कैसे हमें टेस्ट केसेस को डिज़ाइन करना है करस्पॉन्डिंग टू दीज इक्विवेलेंस क्लासेस. ओके सो टू ईच वैलिड एंड इनवैलिड क्लास ऑफ इनपुट असाइन यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर. सबसे पहले तो हम जितने भी यूनिक जो भी हम क्लासेस बनाते हैं वैलिड और इनवैलिड इक्विवेलेंस क्लासेस के अंदर, इन दोनों कैटेगरीज के अंदर हम सबसे पहले उसको उसमें एक आइडेंटिफिकेशन नंबर असाइन करते हैं ताकि यूनिकली हम उनको आइडेंटिफाई कर पाएँ. देन राइट यूनिट राइट द टेस्ट केस कवरिंग ऑल द वैलिड एंड इनवैलिड टेस्ट केसेस कंसिडरिंग दैट नो टू इनवैलिड इनपुट्स मास्क ईच अदर. ओके देन वी आर डिसाइडिंग द टेस्ट केसेस. नाउ इस पूरे प्रोसेस को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर. द एग्जाम्पल इज़ टू कैलकुलेट द स्क्वायर रूट ऑफ अ नंबर. यहाँ हम एक प्रोग्राम बना रहे हैं जिसको हमें टेस्ट के जिसके करस्पॉन्डिंग हमें टेस्ट केसेस बनाने हैं. सो द स्क्वायर रूट ऑफ अ नंबर ये एक प्रोग्राम है जो कि स्क्वायर रूट कैलकुलेट करके दे रहा है किसी भी नंबर के लिए. नाउ अब अगर हम इक्विवेलेंस क्लासेस की बात करें तो सबसे पहले अगर हम आएँ वैलिड इनपुट्स और इनवैलिड इनपुट्स की, तो सबसे पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना होगा कि वैलिड इनपुट्स कौन कौन से हैं. व्हाट आर द टाइप्स ऑफ वैलिड इनपुट्स एंड व्हाट आर द टाइप्स ऑफ इनवैलिड इनपुट्स. सो ऐसे वो सारे नंबर्स जो कि एक रियल नंबर सिस्टम में आते हैं वो सारे के सारे वैलिड इनपुट्स होंगे. ओके यानी कि होल नंबर्स और द पॉजिटिव नंबर्स आर कम्स इन दी वैलिड इनपुट्स. देन सिमिलरली अगर हम इनपुट इनवैलिड इनपुट्स की बात करें, सो नेगेटिव नंबर्स या फिर जो हम कीबोर्ड से कैरेक्टर्स प्रेस करेंगे, ओके पॉसिबिलिटी है यूज़र कैरेक्टर प्रेस कर दे, तो इन दैट केस दीज आर द पॉसिबल इनवैलिड इनपुट्स जो कि इंटीजर या फिर नेगेटिव इंटीजर या फिर कोई भी नेगेटिव डेसिमल नंबर हो सकता है. ओके सो इन दैट केस दीज आर द वैलिड एंड इनवैलिड इनपुट्स. देन अब हम इनके अंदर इक्विवेलेंस क्लासेस बनाएंगे. जैसे कि अगर हम देखें तो यहाँ पहली जो इक्विवेलेंस क्लास है वो है हमारी होल नंबर विच इज़ अ परफेक्ट स्क्वायर और एंड इट्स करस्पॉन्डिंग आउटपुट विल बी एन इंटीजर. ओके क्योंकि अगर हम परफेक्ट स्क्वायर की रेंज की बात करें, सो वी हैव द वैल्यूज एज 1 इज़ अ परफेक्ट स्क्वायर,
4 इज़ अ परफेक्ट स्क्वायर, 9 इज़ अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर, दैट मीन्स अ नंबर जो कि हम परफेक्ट स्क्वायर बोल सकते हैं, क्योंकि 9 का जो स्क्वायर रूट होता है वो 3 होता है, 4 का 2 होता है, 1 का 1 होता है। वैसे ही अगर हम 25 की बात करें तो 25 इज़ ऑल्सो होल नंबर इन विच इज़ अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर, बिकॉज जब हम 25 का स्क्वायर रूट निकालते हैं तो 5 मिलता है, एक इंटीजर मिलता है, एक पॉजिटिव इंटीजर मिलता है। ओके, सो वी कैन से दैट दीज टाइप ऑफ नंबर्स आर परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स। ओके, सो देन वी कैन से वन ऑफ द इक्विवेलेंस क्लास इज द रेंज ऑफ दीज काइंड ऑफ परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स। ओके, बिकॉज दे हैव द सिमिलर काइंड ऑफ आउटपुट, सिमिलर काइंड ऑफ आउटपुट, दैट मीन्स द बिहेवियर ऑफ आउटपुट इज सेम, कॉल्ड एन इंटीजर वैल्यू। सिमिलरली अगर हम दूसरे इक्विवेलेंस क्लास की बात करें, सो द होल नंबर विच इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, क्योंकि हम ऐसा तो है नहीं कि जब हम स्क्वायर रूट कैलकुलेट करते हैं तो स्क्वायर रूट में हम हमेशा परफेक्ट स्क्वायर का ही स्क्वायर रूट कैलकुलेट करते हैं। हम दूसरे किसी भी नंबर का, पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर रूट कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी नंबर हो सकता है, जैसे 5 है, 5 का स्क्वायर रूट हम निकाल सकते हैं, 8 का स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं, लेकिन ये जो 5 और 8 हैं ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, क्योंकि जब हम इनका स्क्वायर रूट निकालने ले जाएंगे तो हमें जो आउटपुट मिलेगा दैट आउटपुट इज नॉट एन इंटीजर, इट इज़ अ काइंड ऑफ डेसिमल नंबर। सो वी कैन से दैट दीज नंबर्स आर नॉट कम्स इन दिस क्लास ऑफ होल नंबर विच इज़ अ परफेक्ट स्क्वायर। ओके, सो हमने यहाँ पर देखा कि हमारे पास आउटपुट तो मिल रहा है, लेकिन ये आउटपुट अलग अलग बिहेवियर का मिल रहा है, इसीलिए हमने एक क्लास अलग रख दी और दूसरी क्लास ऑफ नंबर्स अलग रख दिए। ओके, इसी तरह से हम कह सकते हैं कि नंबर ज़रूरी नहीं है ये भी कि नंबर जो है वो कोई होल नंबर हो, इट मे बी एनी काइंड ऑफ पॉजिटिव डेसिमल नंबर ऑल्सो। तो अगर वो कोई भी पॉजिटिव डेसिमल नंबर है उसका भी हम स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं, लेकिन क्योंकि वो होल नंबर नहीं है तो वो इस क्लास से वैसे ही बाहर हो जाता है, सो उसकी एक अलग क्लास बनेगी। सो दीज आर कॉल्ड पॉजिटिव डेसिमल नंबर्स, दैट मीन्स जब हम वैलिड इनपुट्स के लिए टेस्ट करेंगे इस प्रोग्राम को तो हम तीन तरह के नंबर्स देंगे, तीन तरह के टेस्ट केसेस बनाएंगे। एक होगा होल नंबर विथ विच इज़ अ परफेक्ट स्क्वायर, और उसके लिए जो एक्सपेक्टेड आउटपुट होगा वो होगा एक इंटीजर वैल्यू। सिमिलरली हमारे पास जो दूसरी रेंज ऑफ डोमेन होगा, दूसरी रेंज ऑफ वैल्यूज़ होगी, जो डोमेन होगा हमारे पास वो होगा होल नंबर विच इज़ नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, और उसका एक्सपेक्टेड जो आउटपुट होगा वो होगा हमारा डेसिमल नंबर। ओके, एंड देन द थर्ड इक्विवेलेंस क्लास इज़ द पॉजिटिव डेसिमल्स, जिसका आउटपुट भी एक्सपेक्टेड आउटपुट विल बी द डेसिमल नंबर। सो वी कैन से दैट वी हैव दीज थ्री डिफरेंट इक्विवेलेंस क्लासेस। मतलब अब अगर हम टेस्ट करेंगे तो हम हर एक वैल्यू को टेस्ट नहीं करेंगे, बल्कि हर एक इक्विवेलेंस क्लास से हम एक एक वैल्यू लेंगे और उसके थ्रू हम इस प्रोग्राम को टेस्ट करेंगे। वहीं हम अगर हम इनवैलिड इनपुट्स के साथ टेस्टिंग परफॉर्म करते हैं तो इनवैलिड इनपुट्स में हमारे पास आते हैं इंटीजर्स और डेसिमल नंबर्स, तो हमारे पास एक टेस्ट केस होगा जो कि नेगेटिव नंबर्स के लिए होगा, चाहे वो इंटीजर हो चाहे वो डेसिमल नंबर हो, और एक टेस्ट केस होगा जो कि कैरेक्टर्स के लिए होगा। सो वी हैव दीज टू टेस्ट केसेस करस्पॉन्डिंग टू दी इनवैलिड इनपुट्स एंड थ्री फॉर दी वैलिड इनपुट्स, सो वी हैव टोटल नंबर ऑफ 5 टेस्ट केसेस करस्पॉन्डिंग टू दिस प्रोग्राम और दी मॉड्यूल। ओके, सो दिस इज वॉट वी कॉल्ड इक्विवेलेंस क्लास पार्टीशनिंग। क्लियर है, ये एग्जाम्पल आई थिंक समझ में आया होगा आप लोगों को, जिसमें हम जो इनपुट्स हैं उनको हम छोटे छोटे सब क्लासेस में डिवाइड करते हैं, और जब हम सब क्लासेस में डिवाइड करते हैं तो हम इस चीज़ का ध्यान रखते हैं कि उसके इनपुट बिहेवियर और आउटपुट बिहेवियर सेम होना चाहिए, सेम प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए। ओके, देन बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस। नाउ बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस, ये मैकेनिज्म और ये स्कीम कब, ये टेक्निक कब अप्लाई की जाती है? सो जब हम पार्टीशनिंग करते हैं, जैसे कि हम इक्विवेलेंस क्लास पार्टीशनिंग में देख रहे थे, तो इक्विवेलेंस क्लास पार्टीशनिंग में हमने क्लासेस में डिवाइड किया था, इक्विवेलेंस क्लासेस में, और उन ईच इंडिविजुअल वी आर यूजिंग वन सिंगल वैल्यू फ्रॉम ईच एंड एवरी इंडिविजुअल इक्विवेलेंस क्लास, और उसको हम टेस्ट केस के थ्रू अप्लाई कर रहे थे, वेरीफाई कर रहे थे। बट कई बार ऐसा होता है कि हम जो इनपुट दे रहे हैं, जो कि हमने उस पार्टीशन के अंदर से लिया है, कई बार प्रॉब्लम ये आती है कि जो बाउंड्री वैल्यूज़ होती हैं, ये जो हमने रेंजेस बनाई हैं, ये जो रेंजेस होती हैं, इन रेंजेस की वजह से भी कई बार जो आउटपुट बिहेवियर होता है, जो जो टेस्ट होता है, वो फेल हो जाता है, क्योंकि बाउंड्री पर जो आउटपुट आना चाहिए वो हमें एक्सपेक्टेड आउटपुट नहीं मिलता है, यानी कि सिस्टम का बिहेवियर चेंज हो जाता है। तो अगर हम आउट इन रेंज वाली वैल्यूज़ को
टेस्ट ना करें, सो देर मे बी ए चांस ऑफ फेलियर ऑफ द सिस्टम. ओके, सो इट हैज़ बीन ऑब्जर्व दैट प्रोग्राम्स दैट वर्क करेक्टली फॉर अ सेट ऑफ वैल्यूज इन एन इक्विवेलेंस क्लास, यानी कि जो क्लास के अंदर की वैल्यूज हैं उनके लिए सही काम करता है, हमने ऐसा टेस्ट केस बनाया है, बट इट मे फेल. ओके, ऑन सम स्पेशल वैल्यूज. नाउ व्हाट आर दीज स्पेशल वैल्यूज? दीज वैल्यूज ऑफन लाइ ऑन द बाउंड्री ऑफ द इक्विवेलेंस क्लास. दिस इज व्हाट वी कॉल्ड बाउंड्री वैल्यूज. ओके, सो द बिहेवियर एट द एज ऑफ ईच इक्विवेलेंस पार्टीशन इज मोर लाइकली टू बी इनकरेक्ट देन द बिहेवियर विद इन द पार्टीशन. सो वी कैन से दैट जो आउटपुट है उसका बिहेवियर वो एज पर कुछ और होता है और इक्विवेलेंस पार्टीशन के अंदर की वैल्यूज के लिए कुछ और होता है. सो बाउंड्रीज आर एन एरिया वेयर टेस्टिंग इज लाइकली टू बी यील्ड डिफेक्ट्स, जहां जिसकी वजह से जिसका एक कारण हम कह सकते हैं डिफेक्ट्स जनरेट हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी है. सो वी हैव टू टेस्ट दीज बाउंड्री वैल्यूज ऑल्सो. सो बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस इज बेस्ड ऑन टेस्टिंग द बाउंड्री वैल्यूज ऑफ वैलिड एंड इनवैलिड पार्टीशंस. ओके, एंड देन बाउंड्री वैल्यू टेस्ट केसेस आर ऑल्सो कॉल्ड एक्सट्रीम केसेस, बिकॉज वी आर अप्लाइंग और वी आर वेरीफाइंग द टेस्ट केसेस ऑन द बेसिस ऑफ बाउंड्री वैल्यूज ऑल्सो. दैट्स वाई दैट काइंड ऑफ टेक्निक इज ऑल्सो नोन एज और दीज काइंड ऑफ टेस्ट केसेज आर नोन एज एक्सट्रीम केसेस, इसीलिए इनको एक्सट्रीम केसेस बोला जाता है. ओके, now this is one of the example we are considering here corresponding to the boundary value analysis. That is what assume we have to test a field which accepts age 18 to 56. मान लीजिए हम एक example ले रहे हैं जिसमें एक field है जिसमें हम user से उसकी age पूछ रहे हैं. Now you can see here this message representing the values that we need to enter in this text box is between 18 to 56. मतलब हम जब इस जब जो वैल्यू हम यहाँ देंगे वो 18 और 56 के बीच में होना चाहिए. ओके, नाउ सो जो बाउंड्री वैल्यूज़ होंगी, न सिर्फ हम इसके बीच की वैल्यूज़ को टेस्ट करेंगे जब हम टेस्टिंग अप्लाई करेंगे या टेस्ट केस डिज़ाइन करेंगे इस करस्पॉन्डिंग इस पर्टिकुलर मॉड्यूल के लिए, सो इस पर्टिकुलर फील्ड के लिए, तो उस समय हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें बाउंड्री वैल्यूज़ को भी कंसिडर करना है. नाउ हाउ वी कैन आइडेंटिफाई दी बाउंड्री वैल्यूज़? सो वी कैन सी हियर द वैलिड वैल्यूज. सबसे पहले तो हमें वैलिड और इनवैलिड इनपुट्स का क्लास निकालना होगा, देन वी कैन फाइंड दी बाउंड्री वैल्यूज़. ओके, सो वैलिड और इनवैलिड जो वैल्यूज़ हैं वो कौन कौन सी होंगी? 18, ओके, दिस इज़ द वैलिड वैल्यू. देन 18 के बाद 56, ये एक वैलिड वैल्यू है. और जब हम बाउंड्री वैल्यू निकालते हैं तो बाउंड्री वैल्यू के अंदर हम सिर्फ बाउंड्री वैल्यूज़ को चेक नहीं करते हैं बल्कि इंटरनल जो वैल्यूज़ हैं उनको भी चेक करते हैं. तो इंटरनल वैल्यू में हम कौन सी वैल्यू चेक करते हैं? जो जस्ट बाउंड्री से के जस्ट नियरर वैल्यू होती है. ओके, सो अगर हम 18 की बात करें तो 18 की नियरर वैल्यू 17 और 19 होंगी, बट 19 इज़ वैलिड, सो 19 विल बी इंक्लूडेड इन द वैलिड वैल्यू सेट. ओके, वैलिड वैल्यू ग्रुप. सो 18, 19, दीज आर द वैलिड वैल्यू. सिमिलरली 56 ऑल्सो है वैलिड वैल्यू. और वैसे ही अगर हम 56 के करस्पॉन्डिंग अगर हम वैल्यूज़ निकालेंगे तो 55 नियरेस्ट वैल्यू निकालेंगे तो वो होगी 55 और 57. सो अगर हम 55 की बात करें तो 55 क्योंकि इस रेंज के अंदर आती है तो वो एक वैलिड वैल्यू हो जाएगी, और 57 क्योंकि वो इस रेंज से बाहर है तो वो एक इनवैलिड वैल्यू हो जाएगी. तो इस तरह से हम वैलिड और इनवैलिड वैल्यूज़ को आइडेंटिफाई करेंगे अपने सिस्टम के अंदर टू डिज़ाइन द टेस्ट केसेस. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ दीज बाउंड्री वैल्यूज़ जो कि 18 और 56 है, हमने वैलिड और इनपुट वैल्यूज़ को आइडेंटिफाई कर लिया. ये हमारी वैलिड वैल्यूज़ हैं और ये हमारी इनवैलिड वैल्यूज़ हैं. सिमिलरली जैसे ही हम टेस्ट केसेस की बात करेंगे तो करस्पॉन्डिंग ऑल ऑफ दीज वैल्यूज़ हमें इन टेस्ट केसेस को यहाँ पर लिखना होगा या हमें डिफाइन करना होगा, जिसमें कि हमारे पास जो टेस्ट केसेस हैं एक होगा हमारा जो वैल्यू है एक हर एक टेस्ट करस्पॉन्डिंग टू जो हर एक इनपुट वैलिड इनपुट है और वैलिड इनपुट है उसके करस्पॉन्डिंग हमें डिज़ाइन करना होगा. ओके, सो दीज आर द टेस्ट केसेस, नंबर ऑफ टेस्ट केसेस करस्पॉन्डिंग टू दीज वैलिड एंड इनवैलिड इनपुट वैल्यूज. ओके, सिमिलरली इन द नेक्स्ट एग्जाम्पल वी कैन सी वी हैव टेक्स्ट फील्ड इन विच जिसमें हम यूजर से उसका नेम एंटर करा रहे हैं. सो इन दैट केस इट एक्सेप्ट्स कैरेक्टर्स लेंथ बिटवीन 6 to 12. ओके, सो सिमिलरली विद द प्रीवियस सिमिलर टू द प्रीवियस एग्जांपल यू कैन सी हियर द वैलिड वैल्यूज आर 6, 12, 1 लेस देन 6 कॉल्ड 5 लेंथ,
1 greater than 6 called 7. So if 7 comes in between this range, so 7 is a valid value and 5 is out of this range, so it will be included in the input invalid input value. Okay, so similarly agar hum invalid ki baat kare, so 12 is a valid value, 11 is also a valid value, but 13 is range se bahar hai, to wo invalid mein aa jayega. Similarly we can define the test cases corresponding to each and every value to be defined over here in the boundary value analysis. Okay, so this is the second example corresponding to boundary value analysis. Now we are coming with the another method, test case design method corresponding to the black box testing, cause and effect graph. Now cause and effect graph, what it actually represent? Cause and effect graph is a kind of pictorial representation, okay, that comes in the black box testing technique, which underlines the relationship between a given result and all the factors affecting the result. वो सारे result जो हमें मिल रहे हैं उनके बीच में और उन results के जो corresponding factors हैं उनके बीच के relationship के pictorial representation को हम cause and effect graph बोलते हैं, cause effect graph बोलते हैं. Okay, this cause effect pictorial representation is also known as the fishbone diagram. Okay, इसको fishbone diagram भी बोला जाता है क्योंकि ये fishbone, fish skeleton जैसा दिखता है. अभी हम आएंगे इस example पर. So it is used to write dynamic test cases. ये generally हम dynamic test cases को लिखने के लिए use करते हैं. The dynamic test are used when code works dynamically based on user input. और ये जो test cases होते हैं ये किस पर based होते हैं? Dynamic test cases वो test cases होते हैं जिसमें user के accordingly, user के corresponding जो जो कोड है वो वर्क करता है. ओके, डायनेमिकली बेस्ड ऑन यूज़र इनपुट. सो इस तरह के जो केसेस होते हैं, इस तरह के जो इनपुट्स होते हैं जिसमें यूज़र डिपेंडेंसी होती है, उनके लिए हम डायनेमिक टेस्ट केसेस बनाते हैं. और कॉज इफेक्ट ग्राफ जो है वो इसके लिए बहुत ही सूटेबल रिप्रेजेंटेशन है डायनेमिक टेस्ट केसेस के लिए. ओके, सो फॉर एग्जांपल, जस्ट फॉर एग्जांपल वी कैन से व्हाइल यूजिंग एन ईमेल अकाउंट, ऑन एंटरिंग वैलिड ईमेल द सिस्टम एक्सेप्ट्स इट, बट व्हेन वी एंटर इनवैलिड ईमेल इट थ्रोज एन एरर मैसेज. ओके, सो इन दिस टेक्निक द इनपुट कंडीशंस आर असाइंड with causes and the result of this in these input conditions with effects. Now we take an example here. Before that example, I'm going to explain you the notations to be used during or the basic concepts related to the notations to be used in cause effect graph technique. So cause effect graph technique converts the requirement specification into a logical relationship between the input and output conditions by using logical operators like AND, OR and NOT. So we are using these kind of operators at the time of pictorial representation of cause effect graph. Now notations used in the cause effect graph is AND, OR, NOT and mutually exclusive. These are the four types of notations to be used during the representation of cause effect graph. And these C1 and C2 are actually representing the causes, and then E1 is representing its corresponding effect. मतलब ये वो दो reasons हैं, ये वो दो cause हैं जिसकी वजह से ये effect system का या ये behavior system जो है वो show कर रहा है. अगर इन दोनों की वजह से कर रहा है, दोनों responsible हैं, तो हम इसको AND से represent करेंगे. और अगर इन दो में से कोई एक cause भी responsible होता है और अगर हमें effect मिलता है, तो हम उसे OR से represent करेंगे. Okay, so in the pictorial representation, OR will be represented in this form. Okay, then NOT इस कॉज के ना होने पर ये इफेक्ट आया है, इसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ये उसका पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है. ओके, एंड देन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव व्हेन ओनली वन कॉज इज ट्रू. मतलब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, कोई एक दो में से कोई एक ही होना चाहिए. इसको आप और के साथ कंफ्यूज ना हो, और में कोई एक होगा या दोनों होंगे तो भी चलेगा, लेकिन यहाँ पर दोनों में से कोई एक ही होना चाहिए, एक ही कॉज होना चाहिए जिसकी वजह से ये इफेक्ट आया है, तो उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं. ओके, नाउ वी टेक एन एग्जांपल हियर. द प्रिंट मैसेज इज सॉफ्टवेयर
एक हम एक सॉफ्टवेयर है जिसमें हम मैसेज प्रिंट कर रहे हैं, एक प्रोग्राम है जिसमें हम मैसेज प्रिंट कर रहे हैं जिसके अंदर हम यूज़र से इनपुट लेंगे। नाउ यू कैन अंडरस्टैंड, जब भी हमें डायनेमिक टेस्ट केस बनाना होता है उस केस में हम इसे इस मेथडोलॉजी को यूज़ करते हैं। सो यहाँ पर अब हम जो टेस्ट केस बनाएंगे, वो टेस्ट केस जो रन करेंगे वो यूज़र के इनपुट के अकॉर्डिंग काम करेगा। सो फॉर दिस वी आर टेकिंग एन एग्जाम्पल इन विच वी आर टेकिंग टू इनपुट्स फ्रॉम द यूज़र। ओके, वी आर टेकिंग टू इनपुट्स फ्रॉम द यूज़र। एक एक फील्ड है जिसमें हम यूज़र से कैरेक्टर लेंगे जिसे हम फर्स्ट कैरेक्टर बोलेंगे, वो ए हो सकता है या बी हो सकता है। ओके, और जो दूसरा जो दूसरी जो फील्ड है उसमें जो हम कैरेक्टर लेंगे वो एक्चुअल में एक डिजिट होगा। ओके, सो यू कैन अंडरस्टैंड हमारे पास दो फील्ड्स हैं, एक फील्ड में हम ए या बी एंटर करा रहे हैं यूज़र से और दूसरी फील्ड में हम यूज़र से नंबर एंटर करा रहे हैं। नाउ ऑन द बेसिस ऑफ दीज टू इनपुट वैल्यूज फर्स्ट एंड सेकेंड, इफ द फर्स्ट द कंडीशन आर इफ द फर्स्ट कैरेक्टर इज एन ए और बी, यानी कि फर्स्ट फील्ड में अगर हमने ए या बी में से कुछ भी एंटर किया है और एंड द सेकेंड कैरेक्टर इज अ डिजिट, और दूसरा कैरेक्टर अगर डिजिट है देन द फाइल मस्ट बी अपडेटेड। हमने कंडीशन रख दी कि आउटपुट में क्या होना चाहिए, फाइल जो है वो अपडेट होना चाहिए। ओके, कोई भी एक करस्पॉन्डिंग फाइल है वो फाइल अपडेट होना चाहिए। दिस इज अ काइंड ऑफ सिनेरियो। ओके, सो कंडीशन क्या है, पहले में ए या बी होना चाहिए, दोनों में से कोई भी एक होना चाहिए और दूसरे में एक डिजिट होना चाहिए। ओके, सो इस केस में फाइल अपडेट होगी, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है। दूसरा, इफ द फर्स्ट कैरेक्टर इज इनकरेक्ट, मतलब ना तो वो ए है और ना ही बी है, मतलब जो फर्स्ट फील्ड है हमारी उस फील्ड में ना तो ए है और ना ही बी है, वो ए और बी को छोड़कर कोई भी कैरेक्टर हो सकता है, तो उस केस में द मैसेज एक्स मस्ट बी प्रिंटेड। उस केस में जो है मैसेज एक्स प्रिंट होना चाहिए, कोई भी मैसेज हो सकता है करस्पॉन्डिंग टू दैट। ओके, मैसेज एक्स प्रिंट होना चाहिए। बट इफ द सेकेंड कैरेक्टर इज इनकरेक्ट, अगर सेकेंड कैरेक्टर इनकरेक्ट है, वो कोई डिजिट नहीं है, सो द मैसेज वाई मस्ट बी प्रिंटेड। इन दैट केस मैसेज वाई विल बी प्रिंटेड, मैसेज वाई प्रिंट होना चाहिए। ओके, सो दिस इज द कंडीशन, these are three conditions which is specified on the base, these are three possible objectives on the basis of these three conditions. Okay, now how we can representing these objectives with the help of cause effect diagram, we can see here we need to find first the number of causes. Okay, so the causes are, pehla cause kya hai, character A ho sakta hai, फर्स्ट कैरेक्टर बी हो सकता है, ये दो कॉजेज हैं, यानी कि कैरेक्टर ए हो सकता है या कैरेक्टर बी हो सकता है। ओके, एंड द सेकेंड डिजिट, सेकेंड कैरेक्टर मस्ट बी अ डिजिट, ये तीसरा कॉज है। ओके, सो ये हमारे तीन कॉजेज हो गए जो हमने आइडेंटिफाई किए इस प्रॉब्लम के अंदर, पहला कैरेक्टर ए हो सकता है या पहला कैरेक्टर बी हो सकता है, और साथ ही साथ दूसरा कैरेक्टर क्या होना चाहिए, वो एक डिजिट होना चाहिए। ओके, देन अब हम उसके इफ़ेक्ट्स निकालेंगे। इफ़ेक्ट्स क्या होंगे, इफ़ेक्ट्स अपडेट द फाइल, प्रिंट मैसेज एक्स एंड प्रिंट मैसेज वाई। सो दीज इफ़ेक्ट्स आर एक्चुअली रिप्रेजेंटिंग आर ऑब्जेक्टिव्स। ओके, एंड दीज आर द कॉजेज जिनकी वजह से ये अपडेट, ये जो हमें इफ़ेक्ट्स हैं वो हमें रिफ्लेक्ट होंगे हमारे सिस्टम पर। ओके, नाउ हाउ वी कैन रिप्रेजेंट देम, सो वी कैन से द फर्स्ट, दीज आर द कॉजेज, ये वो कॉजेज हैं C1, C2, C3, E1, E2, E3, ये हमारे तीन इफेक्ट्स हैं। तो सबसे पहले हम डायग्राम में C1, C2, C3 ये तीन सर्कल्स बनाएंगे, और E1, E2, E3 ये तीन सर्कल्स बनाएंगे। इसके बाद हम इन्हें इंटर रिलेट करेंगे। इंटर रिलेशन कैसे बनता है इसको देखें। C1 और C2, पहली कंडीशन क्या थी E1 के लिए, E1 के लिए कंडीशन क्या थी, पहला कैरेक्टर या तो A हो सकता है या फिर B हो सकता है। तो वी कैन से दैट कॉज C1 यानी कि A हो सकता है और इट मे बी C2 यानी कि B हो सकता है। सो इन दैट केस वी कैन से इट इज़ अ जंक्शन जो रिप्रेजेंट कर रहा है इन दोनों में से कोई एक कॉज हो सकता है। साथ ही साथ E1 के लिए जो दूसरी कंडीशन है वो ये है कि C3 का होना बहुत ज़रूरी है, यानी कि सेकेंड कैरेक्टर जो है वो डिजिट होना बहुत ज़रूरी है। सो वी कैन से दैट फॉर E1 ये और ये दोनों कंडीशंस होना बहुत ज़रूरी, तो यहाँ एंड है, या मैंने एंड लिखा है, यहाँ एक्चुअल में वो रिप्रेजेंटेशन आता है। ओके, जो हमने यहाँ देखा था नोटेशन के अंदर, देन इसके बाद आप इसको लिख भी सकते हैं, तो आप चाहें तो और एंड लिख सकते हैं या फिर वो
सिंबल यूज कर सकते हैं. ओके, देन द सेकेंड कंडीशन, सेकेंड इफेक्ट इज प्रिंट मैसेज एक्स. नाउ वॉट वॉट इज द बेसिक कंडीशन बिहाइंड द प्रिंटिंग ऑफ दिस मैसेज एक्स? कंडीशन इज ना तो वो ए होना चाहिए ना ही बी होना चाहिए. सिंपल कंडीशन थी. यू कैन सी हियर इफ द फर्स्ट कैरेक्टर इज इनकरेक्ट दैट मीन्स नॉट ए और नॉर नॉट ए और बी दोनों में से कुछ भी ना हो तो उस केस में एक्स मैसेज प्रिंट होगा. मतलब ये सेकेंड इनपुट की वैल्यू पर डिपेंड नहीं कर रहा है. सो इन दैट केस वी जस्ट नीड टू चेक आइदर ए और बी. इन दोनों में से अगर ये दोनों ही नहीं है और यानी कि नॉट विद दिस जंक्शन, यानी कि ना तो वो ए है ना बी है, सो उस केस में इफेक्ट क्या आएगा? प्रिंट मैसेज एक्स, जो कि सेकेंड इफेक्ट है. ऐसे ही अगर हम थर्ड इफेक्ट की बात करें तो थर्ड इफेक्ट क्या था? इफ द सेकेंड कैरेक्टर इज इनकरेक्ट, मतलब इट इज टोटली डिपेंडिंग अपॉन द सेकेंड इनपुट वैल्यू और द सेकेंड फील्ड वैल्यू. ओके, जो कि डिजिट ना हो. सो अगर हम बात करें सेकेंड इनपुट वैल्यू, सो इट इज टोटली डिपेंडिंग अपॉन दिस इफेक्ट इज टोटली डिपेंडिंग अपॉन दिस कॉज कॉल्ड द सेकेंड कैरेक्टर विच इज़ नॉट अ डिजिट. अगर सेकेंड कैरेक्टर डिजिट नहीं है तो उस केस में हमें थर्ड यानी कि ये थर्ड इफेक्ट जो है प्रिंट मैसेज वाई मिलेगा. ओके, सो दीज आर द मेथड्स जो कि हम टेस्ट केस डिजाइनिंग में यूज़ करते हैं जब भी हम ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग को इम्प्लीमेंट करते हैं या ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग की बात करते हैं. ओके, सो दैट्स दिस इज़ ऑल अबाउट द ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग. इन द नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू the white box testing methodology. Okay, thank you. For the reference, you can visit any one of these websites, or you can use these books. Okay, you can refer these books. That's all for now. Thank you.